हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल कुंवर द बुलेट किंग। आगे एक नई वीडियो लेके ये वीडियो है ऑब्वियसली बुलेट के बारे में। टाइटल पढ़ लिया होगा आपने। BS6 लॉन्च हो चुकी है। रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 गन मेटल ग्रे है हमारे पास, एकदम एक्सक्लूसिव, एकदम बढ़िया, टोटली ब्रांड न्यू है। अभी 3 दिन हुए हैं, मेरे फ्रेंड ने परचेज़ किया है इसको, तो ये वीडियो इसी के बारे में रहेगी। सारी बात बताने वाला हूँ कि क्या क्या डिफरेंस है BS4 और BS6 में, दोनों गाड़ियों में क्या चेंज हुआ है, क्या नए फीचर्स हैं इसमें, क्या ऑन रोड प्राइस है। हम आपको इसकी आवाज़ भी सुनाएंगे, एग्जॉस्ट की आवाज़ सुनाएंगे, एक आपको टेस्ट ड्राइव करके बताएंगे, ओनर का भी रिव्यू बताऊंगा कि 4 दिन का कैसा रिव्यू है उनका। तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। एंड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। कुंवर द बुलेट किंग चैनल का नाम है। मैं आपको बताना चाहता हूँ उसमें सबसे पहला जो डिफरेंस है या जो अलग पॉइंट है वो क्या है। ये है EFI, इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन। ये जो सिस्टम आप देख रहे हैं ये है EFI ये है मतलब जो आपकी गाड़ी का जो भी कंट्रोल है, इंजन कंट्रोल है। पहले जो पुरानी BS4 थी उसमें कार्बोरेटर लगा हुआ था, तो इसमें कंपनी ने कार्बोरेटर को अलग कर दिया है। अब फ्यूल इंजेक्शन है वो भी इलेक्ट्रॉनिक तरीके से होगा, उसकी मैं आपको आवाज़ भी सुनाऊंगा। तो ये पहला चेंज है दोस्तों जो मेजर है। सेकेंड आप देखिए यहाँ पे कार्बन सेंसर लगा हुआ है। अगर आपको याद होगा तो मैंने स्टेल्थ ब्लैक की वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था कि कार्बन सेंसर जो होता है ये चेक करता है कि गाड़ी से जो पोल्यूशन, जो धुआं बाहर निकल रहा है वो किस तरह का पोल्यूशन बाहर आ रहा है, और फिर उसके हिसाब से वो पेट्रोल यूज़ करता है। तो ये काम होता है एक कार्बन सेंसर का। थर्ड चीज़ देखिए, ये जो है सबसे अलग, सबसे मेजर पॉइंट ये है, आप किसी भी गाड़ी BS4 और BS6 बुलेट में अगर आपको डिफरेंस लेना है तो आपको ये चीज़ है, ये है एक एक्स्ट्रा फिल्टर, कार्बन फिल्टर ही है ये। जो भी कचरा, जो भी गंदगी बाहर निकल रही है अपनी गाड़ी में से, वो उसको वहाँ पे कंट्रोल कर लेगा, वहाँ पे उसको रोक लेगा। तो वो बहुत ही बढ़िया चीज़ है, और BS6 गाड़ी को पता करने का सबसे अच्छा तरीका यही है दोस्तों। अब आ जाइए, ये यहाँ पे एक आपको दिख रहा है चेंजेस हुआ है, EFI लिखा हुआ है। पुरानी वाली BS4 में यहाँ पे EFI नहीं लिखा हुआ था, इसमें ये लिखा हुआ है। फिर स्पार्क प्लग की बात करें दोस्तों, पुरानी BS4 में यहाँ पे स्पार्क प्लग होता था, यहाँ पे गायब है, इसमें एक ही है। पुरानी वाली में 2 थे, इसमें एक सिंगल स्पार्क है। ठीक है दोस्तों, और नज़दीक आ जाइए। अब बात करते हैं साइलेंसर की। ये जो बॉटल है साइलेंसर की, ये लंबी हो चुकी है। पहले वाला साइलेंसर जो था वो यहाँ ख़त्म हो जाता था, ये लेकिन अब काफ़ी लंबा हो गया दोस्तों। ये देखिए आप, एक बहुत बढ़िया लॉन्ग बॉटल बना दिया है, बहुत अच्छा दिखने में है, काफ़ी बल्कि सा लग रहा है, बहुत अच्छा है। इसकी अभी आवाज़ सुनाएंगे आपको थोड़ी देर बाद। अब आ जाइए दोस्तों पीछे, यहाँ कोई चेंजेस नहीं है, मेजर कुछ भी नहीं है दोस्तों। ठीक है, अब हम बात करते हैं ABS, डुअल चैनल ABS। मैं पहले बता चुका हूँ आपको, डुअल चैनल ABS का मतलब क्या होता है। दोनों ब्रेक एक साथ लगते हैं, रुक रुक के गाड़ी रुकती है, एकदम से नहीं रुकती, फिसलती नहीं है, स्किड नहीं होती है। तो डुअल चैनल ABS लगा हुआ है। टायर पीछे का थोड़ा सा चौड़ा है, बल्कि है, आप देख सकते हैं, बल्कि टायर है, ट्यूबलेस टायर है, अलॉय व्हील्स है। BS4 में अलॉय व्हील्स नहीं थे, इसमें अलॉय व्हील्स लगे हुए दोस्तों, बहुत बढ़िया लुक आ रहा है देखने में। आ जाइए इस तरफ, कोई चेंजेस नहीं है, ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे ABS लिखा हुआ है, ABS के साथ में एक ये दिया हुआ है, बहुत ही बढ़िया। इसमें आपका रिफ्लेक्टर है, ये कोई भी गाड़ी का शाइन मारेगा तो रिफ्लेक्ट होगा, तो ये बहुत अच्छा चीज़ है। ये पहले वाले में नहीं था। सेम जो मैंने बताया आपको, अलॉय व्हील्स हैं इसमें, और एक बहुत ही बढ़िया लुक निकल के आया। मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो थम्स अप है, बहुत ही बढ़िया इसमें फीचर्स दिए हुए हैं। प्राइस की बात करें दोस्तों तो मेरे फ्रेंड को ये ऑन रोड पड़ी है यहाँ पे 1,95,000 की, प्लस और भी उसने कुछ सीरीज लगवाई थी शोरूम से नॉर्मल, तो टोटल मान लीजिए 2 लाख रुपए। शिवपुरी MP में एक जगह शिवपुरी, वहाँ पे पड़ी है 1,92,000 की, कहीं पड़ रही है 1,98,000 की, कहीं पड़ रही है 2 लाख की। तो सब जगह अलग अलग प्राइस है, इसी के आसपास रहेगा, बहुत मेजर डिफरेंस नहीं रहेगा दोस्तों। मैंने इग्निशन ऑन कर दिया है, अभी आप देखिए यहाँ पे ABS लिखा हुआ है। पुराने वाले BS4 में यहाँ पे ABS नहीं था, BS6 में यहाँ पे ABS लिखा हुआ है। ये आपका फ्यूल अगर कम होगा तो ये उसका इंडिकेटर दिया हुआ है, और ये EFI का इंडिकेटर दिया हुआ है, जो कि BS4 में नहीं था, BS6 में अवेलेबल है। ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है। ये अभी गाड़ी न्यूट्रल में है, इसका इग्निशन ऑन किया हुआ है मैंने। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद इस गाड़ी में एक चीज़ जो बहुत ख़ास है वो है इसका सेफ्टी फीचर।
सेफ्टी फीचर क्या है मैं चाहूँगा एक बार यहाँ से दिखाइए। ये साइड स्टैंड लगा हुआ है, अभी इधर आइए आप, साइड स्टैंड लगा हुआ है, गाड़ी चालू हो जाएगी, लेकिन जब हम गाड़ी गियर में डालेंगे तो गाड़ी चलेगी नहीं। देखिए कैसे हो गई है, गाड़ी ऑन हो गई है, गाड़ी बंद। ये बहुत ही बढ़िया फीचर है, ये BS4 में है नहीं। मतलब धोखे से मान लीजिए मतलब आप गाड़ी चला रहे हो या फिर कोई मान लो बच्चा ही है, कुछ भी है, गाड़ी ऑन है, धोखे से गियर में डाल दिया तो गाड़ी बंद हो जाएगी। ये बहुत अच्छा फीचर है दोस्तों, तो ये मुझे बहुत पसंद आया, सेफ्टी फीचर है। अब आप इस तरफ आइए, मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ, अच्छे से एकदम क्लियर आवाज़ सुनाता हूँ। बहुत ही बढ़िया साउंड दिया है, मतलब स्टॉक साइलेंसर है, हमने कोई चेंज नहीं करवाया है अभी। आप आवाज़ सुनिएगा, ये देखिए। अभी ये नॉर्मल है, अभी मैं थंब देने वाला हूँ। तो दोस्तों ये इसका स्टॉक साइलेंसर का साउंड है, मुझे तो बहुत ही पसंद आया। मतलब लोगों ने ये अफवाह फैला दी, अरे यार साउंड गायब हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है, साउंड प्रॉपर है और थंब भी प्रॉपर है। अब देखिए दोस्तों, अगर आपको साइलेंसर चेंज करना हो, वो आपकी विश है, तो सेम चीज़ है जो BS4 में थी, यहाँ से आपका साइलेंसर चेंज हो जाएगा। आपको जो लगाना हो, डॉल्फिन, शार्क, लॉन्ग पंजाब, शॉर्ट पंजाब, लॉन्ग बॉटल, शॉर्ट बॉटम, जो भी लगवाना हो आपको, आप यहाँ से चेंज करके लगवा सकते हो। तो ये इसके बेसिक मेजर थे। अभी छोटी सी टेस्ट ड्राइव आपको दिलवा देंगे बैठ के इस पे, और फिर उसके बाद मैं आपको दिलवाऊंगा ओनर रिव्यू कि भाई ओनर ने 4 दिन चलाया है, 3 दिन चलाया है, तो उसको क्या लगा है, पुरानी वाली बुलेट से और अभी वाली बुलेट में क्या डिफरेंस आया है, तो भी आपको बताएंगे अभी। तो अभी हम लोग छोटी सी टेस्ट ड्राइव लेते हैं यहाँ से वहाँ तक, बस एक फील देने के लिए आप लोगों को। मे भी आप लोग आराम से साउंड सुन पा रहे होंगे गाड़ी का, बहुत ही बढ़िया साउंड है, बहुत ही बढ़िया थंप है। मुझे चलाने में जो स्मूथनेस मिल रही है उसकी कोई बात ही नहीं है। तो दोस्तों मेरे साथ है रत्नेश ओनर है गाड़ी का। हाय रत्नेश। तो रत्नेश ने गाड़ी ली है 15 को गाड़ी ली है। रत्नेश बताना चाहता है कितनी बड़ी गाड़ी है अपन को ये गाड़ी ऑन रोड 196,664 196,664 ये कटनी मध्य प्रदेश का प्राइस है। और बाकी आप मतलब अगर कहीं और से लेंगे तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। ओके। और तो उसको आप एक बार शोरूम में जाके कंफर्म कर लें। ठीक है। कैसा लगा 3 से 4 दिन का एक्सपीरियंस कैसा है वो बताओ। गाड़ी तो बहुत अच्छी है और जो थोड़े बहुत इसमें चेंजेस किए गए हैं उस वजह से भी काफ़ी और पहले से बहुत अच्छी हो गई गाड़ी। और बस राइडिंग एक्सपीरियंस तो अच्छा है इसका। पुरानी गाड़ी जो चलाई थी पहले वाली बुलेट में उसमें कितना डिफरेंस लग रहा है? ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ स्मूथनेस वगैरह है इंजन की वजह से, क्योंकि इंजन चेंज हुआ है। बिल्कुल। और कुछ चीज़ें इसमें नई ऐड ऑन हुई हैं तो उन सब वजह से थोड़ा बेस्ट है। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो BS6 को लेकर के। आने वाले टाइम पे जैसे हम इसमें मॉडिफिकेशन करवाएंगे, साइलेंसर वगैरह जो हमने सोचा हुआ है और भी चीज़ें, तो आप लोगों को बताते जाएंगे। एंड कोई भी सजेशन हो, कुछ भी पूछना हो तो आप पूछ सकते हो, वीडियो में कमेंट में पूछ सकते हो। तो रत्नेश चैनल के लिए बोल दो। चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल में प्रेस ज़रूर करना है। ठीक है दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में। थैंक यू।